हेलो फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से स्वागत है ब्यूटी विद तबस्सुम के यूट्यूब चैनल पर। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लाई हूँ खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और अस्थमा, जो भी आपको सांस से और गले से रिलेटेड प्रॉब्लम है उसका एक रामबाण और अचूक इलाज, वो रेमेडी लेके आई हूँ जो सबके घर में होती है, लेकिन उसको इस्तेमाल कैसे किया जाता है ये कम लोगों को पता होता है। तो मैं आपको ये नुस्खा बताती हूँ जिसके ज़रिए आप इस्तेमाल करके आप जो है नज़ले, खांसी, ज़ुकाम से पूरी तरह इलाज पा सकेंगे, पूरी तरह आपको राहत मिलेगी और आप इसे यूज़ करिएगा अपनी जीवन शैली के अंदर, अपने डेली यूज़ में आप यूज़ करिएगा। आप खांसी के लिए दवाएं और सिरप का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन अपनी पूरी होल लाइफ को आप मेडिसिन्स पे ना डिपेंड करें। मेरा कहना यह है कि आप घरेलू नुस्खे यूज़ करके दवाइयों से जितना बच सकते हैं उतना बचने की कोशिश करें। तो मेरी इस वीडियो को आप आखिर तक देखिएगा, लाइक और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए और सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबाइए। तो चलिए मैं आपको फटाफट वो 4 से 5 नुस्खे बताती हूँ। तो उसके लिए हम सबसे पहले क्या लेंगे फ्रेंड्स, ये अदरक है। अदरक जो होती है वो सबके घर में मिलेगी और इस टाइम ठंड का टाइम है, मोस्टली लोग चाय में डाल के पीना बहुत पसंद करते हैं। एक हमारा फर्स्ट इंग्रेडिएंट हो गया अदरक और सेकंड इंग्रेडिएंट्स हो गया हमारा हनी। तो फ्रेंड्स हनी और हमें अदरक बस ये दो चीज़ें ले लेना है। मैं आपको बताती हूँ कि अदरक और शहद में एंटीबायोटिक गुण पाए जाते हैं जो गले के संक्रमण को दूर करते हैं, तेज़ खराश और तेज़ खांसी से होने वाला जो दर्द होता है ना आपके गले में, उसको दूर करने में बहुत आपकी मदद करेंगे। और शहद काफ़ी फायदेमंद होता है। ये सब के लिए ये जो चीज़ें हैं ये एक प्राकृतिक इलाज है, आपके लिए देसी इलाज है, इसका कोई किसी तरीके का साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो फ्रेंड्स ये दोनों बहुत अच्छे दवा के तौर पे यूज़ किए जाते हैं। तो मैं आपको बताती हूँ सबसे पहले हमें क्या करना है। सबसे पहले फ्रेंड्स हमें एक स्पून ले लेना है, ये मैंने ले लिया है, और इस अदरक को हमें घिस लेना है। घिसने के बाद या हमको मिक्सी में पीस लेना है। आपके घर में मिक्सी होगी, आप अदरक के टुकड़े को पीस लीजिएगा और छन्नी की मदद से छान लीजिएगा। जब आप इसको छान लेंगे तो आपको ये इसका अदरक का जूस निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स हमने सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले हमें ये अदरक का हमने जूस निकाल लिया है। अब मुझे क्या करना है, ये मैं 1 चम्मच अदरक का जूस लूंगी और 1 चम्मच अदरक के जूस के अंदर मैं ये शहद मिक्स कर दूंगी। ये मैंने इसमें शहद मिक्स कर दिया है। अगर हमारा 1 चम्मच अदरक का जूस है तो हमको 2 चम्मच शहद मिक्स करना है। ये हमने इसमें मिक्स कर दिया है और ये हमारी रेमेडी तैयार हो गई है। और आपको जब अच्छे से ये मिक्स हो जाए तो आपको इसे जो है एज ए सिरप के तौर पे 1-1 चम्मच ले लेना है। एज ए सिरप के तौर पे ये हमारी रेमेडी तैयार हो गई है। ये आप दिन में 3 से 4 बार ले सकते हैं। आपकी खांसी में, गले की खराश में ये आपकी बहुत बहुत मदद करेगा। जिस तरह आप सिरप यूज़ करते हैं, सिरप छोड़ के आप ये सिरप बना के यूज़ करिए और ये लिए, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। मैं आपको सेकंड अपनी रेमेडी बताती हूँ खांसी के लिए। फ्रेंड्स हमें इसके लिए ले लेना है काली मिर्च। काली मिर्च हर घर में होती है, मैंने काली मिर्च ले ली है। आपको क्या करना है, काली मिर्च पाउडर आपको ले लेना है। ये मैंने काली मिर्च का पाउडर ले लिया है। बस हमको ये लेना है, दूसरे स्पून में मैं आपको बताती हूँ, थोड़ा सा आपको ये काली मिर्च का पाउडर लेना है पिसा हुआ। और आपको इसके साथ सेकंड जो है ये शुगर है, ये शुगर आपको ले लेना है और इस काली मिर्च के पाउडर के साथ आपको शुगर दोनों ये ऐसे मिक्स करके और गुनगुने पानी के साथ आपको पी लेना है। इसको आप दिन में 2 बार ले सकते हैं। आपको गुनगुने पानी से ये रेमेडी ले लेना है, ये आपके लिए दवा के रूप में मदद करेगी। आपके गले की खांसी को, आपकी तकलीफ को दूर करने में बहुत हेल्पफुल है। तो ये हमारा सेकंड हो गया। और अब मैं आपको बताती हूँ हमें थर्ड क्या लेना है। अगर बच्चों को या बड़ों को किसी को सूखी खांसी है तो फ्रेंड्स हमको क्या ले लेना है, हमको थोड़ा सा शहद ले लेना है, शहद ले लेना है। और आपको इस शहद के अंदर फ्रेंड्स ये डालना है हल्दी। यहाँ मैंने हल्दी ले ली है। हल्दी आपको आराम से घर में मिल जाएगी, इसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है, ये सूखी खांसी में बहुत हेल्पफुल होती है। तो हमको बस 1 चुटकी हल्दी इसमें मिलाना है। ये देखिए, अब पिंच, आपको 1 चुटकी से भी कम, मतलब आधी चुटकी हल्दी इसमें मिलाना है
और ये हमारी तैयार हो गई है थर्ड रेमेडी। ये हमें मिक्स कर देना है। ये हमारा मिक्सअप तैयार हो गया। ये बहुत अच्छी दवा होती है सूखी खांसी के लिए। ये आप दिन में 2 बार ले सकते हैं। तो ये हमारी थर्ड रेमेडी हो गई। और फोर्थ मैं आपको बताती हूँ कि हमें क्या करना है अगर हमको खांसी बहुत आ रही है और बात करने में भी तकलीफ हो रही है। तो मैंने आपको बताया है कि अदरक में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती हैं, एंटीबायोटिक होता है। हमें इतना छोटा सा टुकड़ा ले लेना है और आप इसको एज ए टॉफी की तरह मुंह में रख के इसका रस चूस सकते हैं। जैसे कि आप विक्स की टॉफी का रस चूसते हैं, उसी तरीके से आप इसको मुंह में रख के हल्का हल्का चूसेंगे। इसका रस जब आपके गले में जाएगा तो आपके जो फंगल है, जो आपको एलर्जी है, उसमें बहुत हेल्प मिलेगी और आपका गला हल्के हल्के साफ हो जाएगा। तो ये हमारी रेमेडी हो गई। और जो मैं आपको लास्ट बताऊंगी बहुत इंपॉर्टेंट है, जिन्हें सांस की समस्या होती है, सांस लेने में ठंड के साथ विंटर में दिक्कत हो जाती है ना, तो मैं आपको बताती हूँ कि अदरक में एंटी हिस्टामाइल गुण पाए जाते हैं जो हमारी एलर्जी को ठीक करने में बहुत मदद करता है। तो हमें क्या करना है, अदरक और शहद और काली मिर्च का मिश्रण एक साथ ले लेना है। तो मैं यहाँ पे ले लूँगी, ये मैं यहाँ पे जो है थोड़ा सा अदरक ले लूँगी, ये मैंने ले लिया है। और इसमें मैं थोड़ा सा शहद डालूँगी, ये मैंने बराबर मात्रा में शहद ले लिया है। और फ्रेंड्स मुझे क्या करना है, ये मैंने आपको बताया था, ये थोड़ी सी काली मिर्च मुझे इसमें एक आधी चुटकी काली मिर्च डाल देना है। तो ये मैंने डाल दी है और ये मेरी बन के तैयार हो गई है। ये मेरी रेमेडी बन के तैयार हो गई है फ्रेंड्स, ये देख रहे हैं आप। और ये जो रेमेडी है आपको पता है ये बहुत बेस्ट है जिनको सांस लेने में दिक्कत है, गले में बहुत तकलीफ है, और जो आपको बहुत ज़्यादा कफ हो, सर्दी और नाक बहने की जो समस्या है, ये उसमें बहुत आराम देता है। अस्थमा वाले मरीजों के लिए ये बहुत बेनिफिशियरी है, आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा अगर आप इसका डेली यूज़ करते हैं, सुबह शाम 1-1 चम्मच, तो अस्थमा के प्रभाव को ये बहुत कम करेगा और आप जो अस्थमा में पफ लेते हैं उससे हल्के हल्के आपको छुटकारा मिल जाएगा। तो मैं आपको बताती हूँ कि ये जो हमारी रेमेडीज थी ये सब एंटीबायोटिक थी, इनका कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। अदरक और शहद बहुत अच्छी दवा के रूप में है क्योंकि मौसम सर्दी और खांसी का है। अंग्रेजी दवाओं के बजाय आप घरेलू नुस्खों से अपना बचाव कर सकते हैं। तो ये कुछ आसान से उपाय थे जो मैं आपके लिए लेके आई हूँ। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक करिए और बहुत ज़्यादा शेयर करिए और सब्सक्राइब कर बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। तब तक के लिए गुड बाय माई फ्रेंड्स।